दोस्तों टॉप अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट एनिमल। नंबर 1 दोस्तों दुनिया की सबसे जहरीली मकड़ी ब्राजीलियन स्पाइडर, जो अपने एक डंक से किसी भी इंसान को मौत के घाट उतार सकती। नंबर 2 दोस्तों जुगनू एक ऐसा जीव जो बगैर खाए पिए जिंदा रह सकता है और ये जब तक मरता नहीं है चमकता रहता है। नंबर 3 स्नेल दुनिया में मौजूद ऐसा जीव जो लगातार 200 सालों तक सो सकता है। नंबर 4 मेंढक आंख खोल के कुछ नहीं खा सकते, इसलिए इनको खाने के लिए अपनी आंख बंद करना ही पड़ती है। नंबर 5 एक शेर की हड्डियां दूसरे जानवरों के मुकाबले 10 गुना ज्यादा मजबूत होती हैं।